जैसे कि आपको पता होगा कि 27 मार्च को आपकी टाइपिंग टेस्ट होने वाली है, तो अब आपको प्रैक्टिस स्टार्ट कर देनी होगी। अगर आप JCI के साइट पे टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस करना चाहते हो तो JCI की साइट पे आ जाओ। आने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा प्रैक्टिस टाइपिंग टेस्ट, यहाँ पे क्लिक करो। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ फिल नहीं करना है, यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आई कन्फर्म पे क्लिक करना है। आई कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद स्टार्ट कीवर्ड टाइपिंग पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आप अपना टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपका टाइमिंग भी दे रहा है, यहाँ से आपकी प्रैक्टिस हो सकती है। जो भी कंटेंट है टाइप करो और प्रैक्टिस करो।